बस ये आप सीख लीजिए। थायराइड की समस्या दूर होती है, जिन्हें खर्राटे आते हैं वो समस्या दूर होती है, और ये आपके शरीर में ऑक्सीजन का लेवल इतना बढ़ा देती है कि बस कमाल है। गले को हल्का सा कॉन्ट्रैक्ट करना है, सिकोड़ना है और सांस भरना है, जैसे आपने बचपन में कानाफूसी की होगी, हेलो कैसे हैं, किया है सबने, ये गेम खेला है। इसी चीज़ को अगर आप मुंह बंद करके करें, सांस छोड़ना भी और लेना भी। लेना कैसे, ये करते हैं हम जैसे, इसे आप मुंह बंद करके कीजिए, तो ये सांस लेना और ये छोड़ना, इसे हम कहते हैं उज्जयी ब्रीदिंग। सांस लेना शुरू करें गले को कॉन्ट्रैक्ट करके, सांस छोड़ें।